दोस्तों, घर का वैद्य में आपका स्वागत है। मैं आज आपको बताऊंगा कि खांसी में का इलाज घर पर कैसे करें। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला उपाय है 6-7 काली मिर्च लीजिए, उन्हें पीस लीजिए और शहद के साथ मिलाकर उनको चाट लीजिए। इससे आपको खांसी में आराम पड़ेगा। ये प्रयोग आपको जो है रात में करना है, ठीक है। दिन में नहीं, रात में करना है, क्योंकि आपको इसके बाद कुछ खाना पीना नहीं है। फिर नेक्स्ट है, अगर आपको इससे आराम नहीं मिलता तो नेक्स्ट है सेंधा नमक लीजिए और उसे आग में तपा लीजिए और एक आधा प्याला पानी लीजिए और उस नमक को तपे हुए को उसमें डाल लीजिए, किसमें, आधा प्याला पानी में, और फिर उस नमक को निकाल लीजिए तो उसका अर्क उतर आएगा उस पानी में, तो वो आपको पानी पी लेना है। इससे भी आराम नहीं पड़ता है तो तीसरा उपाय है कि आप अदरक लीजिए 10 ग्राम और 10 ग्राम शहद लीजिए। इन दोनों को मिला के गर्म कर लीजिए और फिर इसको आप पी लीजिए। ये आपके दमा में भी फ़ायदा करेगी ये वाला इलाज। और आपको परहेज में आपको खट्टी चीज़ें नहीं खानी है, दूध दही छाछ। ठीक है दोस्तों, धन्यवाद।